आकाश यहाँ पे पागल हो गया है। आकाश को मिर्गी का दौरा। आकाश पूरी तरह जंगली हो गया है बॉनफायर देख के। तो गाइस घर पहुंच गए अभी अभी, और अभी मुंह धो के फ्रेश होना है और नाश्ता पानी करना है, फिर जाएंगे वापस विकी के घर, क्योंकि आज है पिकनिक। थोड़ा बहुत एकदम दोस्तों के साथ पिकनिक मनाएंगे, आज नया साल है, उसी के अवसर पे। तो चलिए घर चलते हैं। तो दोस्तों अभी जा रहे हैं अस्तबल मैच खेलने। आज न्यू ईयर स्पेशल मैच है। अचानक से प्लान हो गया गाइस, तो कोई प्लान नहीं था पहले मैच खेलने का, तो अभी अचानक से प्लान हो, तो अभी जा रहा हूँ। हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। আবার তো ডাক প্রথম টস দিচ্ছে কাটা চলো इनकदा हैप्पी न्यू ईयर। হ্যাপি নিউ ইয়ার ভাই भाई भाई আমি কি आकाश दा हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर ब्रो। तो चलो कल का पार्टी कैसा था? कल का पार्टी बहुत अच्छा था। बॉनफायर आप लोगों ने किया, बहुत ही अच्छा लगा। हम लोग सब कुछ किया, बहुत एंजॉय किया। दारू किया। गंदे लड़के। हेलो गाइस, गुड इवनिंग। और तो आज है पिकनिक डे, और अभी हम लोग जा रहे हैं राहुल के घर पे। पहले आकाश के घर पे जाएंगे, फिर वहां से जाएंगे गाड़ी से राहुल के घर पे। तो पहुंच गए एक दोस्तों राधानगर। What is the happen guys? We are ready with the boombox boat. पिकनिक करने आए हैं, साल का पहला दिन, थोड़ा एंजॉय करना तो बनता है। मेरा मिशन है इस साल अपना बेस्ट वर्जन बनना, फुल डेडिकेशन, फुल मोटिवेशन के साथ। और सबसे इम्पोर्टेंट है गाइस डिसिप्लिन। बिना डिसिप्लिन के कुछ नहीं होगा। कितना भी मोटिवेशन हो, बिना डिसिप्लिन जीरो। सुबह उठना सबके लिए मतलब एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है। कोई सुबह उठना नहीं चाहता है, वो भी 4 बजे, लेकिन क्या करें, उठना पड़ेगा। बारिश अपन पहुंच गया वापस राहुल के घर। उरी भाई एबार कमा। तो दोस्तों बॉनफायर इज रेडी। व्हाट इज आकाश डूइंग? क्या कर रहे? বনফায়ার এনজয়মেন্ট রে দোস্ত। আকাশই করতে কই দি। हेलो गाइस, राहुल साव। आकाश यहाँ पे पागल हो गया है। आकाश को मिर्गी का दौरा। आकाश पूरी तरह जंगली हो गया है बॉनफायर देख के। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा यहाँ पे तो दिख ही नहीं रहा है कुछ। फ्लैश है कहाँ पे भाई? फ्लैश आप देख सकते हैं, ये मेरा पापा का यहाँ पे वो था, यहाँ पे ये सारा खेत हुआ करता था यहाँ पे। यहाँ से वो देखो, वो जो बास दिख रहा है, यहाँ से एकदम स्क्वायर शेप में यहाँ पे क्या सुंदर सा बना हुआ था। ये पूरा डिजास्टर का मालिक है। यहाँ पे एक शेड हुआ करता था, शेड। वो शेड को खत्म कर दिया आकाश को। तो चलिए गाइस, खाने का टाइम हो गया, लेट्स ईट। अभी बाज तो बिकी तो सो गया, आकाश भी सो गया, राहुल ठीक कर रहा है बेड। यहाँ पे अनुराग। गुड नाइट ब्रो। तो गाइस अभी बज रहे हैं 2 बजने में 10 मिनट बाकी है। खाना वाना अभी कंप्लीट हो गया है, तो अभी सोने जाएंगे। अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, गुड नाइट। लाइक और सब्सक्राइब करना दोस्तों, और बेल आइकन को दबा देना। दबा देना।